हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू मज़ा स्टडी। दोस्तों, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं विश्व के प्रमुख कंपनियों के सीईओ। दोस्तों, जैसा कि एग्ज़ाम में अभी एलपी के एग्ज़ाम में हर एक शिफ्ट में एक आध सवाल इससे पूछे जा रहे थे। तो अभी जो रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम है उसमें पक्का है कि इसमें उससे पूछा जाएगा सवाल। तो पूरा वीडियो को देखें और आपको हिंट्स ट्रिक भी बता दिया जाएगा याद कैसे करना है। और ये बहुत इम्पोर्टेंट, इसमें विश्व के प्रमुख कंपनियां जिसमें खासकर इंडिया के जो भारतीय मूल के हैं सीईओ, उन वैसे कंपनी से ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। पहले नंबर पे है एप्पल। एप्पल कंपनी बहुत बड़ी कंपनी है। तो इसकी है टीम कुक। अब इसे याद कैसे कर लेंगे? देखिए, एप्पल मतलब हम लोग खाते हैं और कुक मीन्स पकाना, और खाना भी पका के खाते हैं। तो खाने से खाने का चीज़ एप्पल याद हो जाएगा। ठीक है, तो ये हिंट्स भी है, आपको पूरा याद रहेगा। दूसरा माइक्रोसॉफ्ट क्या है? सत्य नडेला। सत्य नडेला ये तो खैर मशहूर है, फिर भी आप इसे याद रख सकते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट में ऐसा देखिए, माई को माई का सॉफ्ट दिल होता है, ऐसे हम कहें तो बोलेगा हाँ सत्य बात है, ये बहुत बड़ी सच्चाई। तो सत्य से सत्य नडेला आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद है कोका कोला। इसका है जेम्स क्वीन। तो अब इसे याद रख सकेंगे कि कोका कोला को ज़्यादा फ्रीज कर देने पे, मतलब ज़्यादा जमा देने से, मतलब कि फ्रिज में ज़्यादा देर तक छोड़ देने से जम जाता है। तो जम से जेम्स क्वीन याद रहेगा। तो इस तरह से हम याद करते जा रहे हैं, बिल्कुल आपको रटना भी नहीं पड़ेगा, सब याद हो जाएगा एक वीडियो में। आपको दोबारा कोई रिवीजन का ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा, एग्ज़ाम तक कोई रिवीजन नहीं। लेकिन नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएससी, तो इसके है सीईओ विक्रम लिमाई। ठीक है, अब इसे याद कैसे करेंगे? देखिए, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को शॉर्ट में बोलते हैं एनएसई। अगर इसे पढ़ेंगे तो नशे है, एनएसई नशे। अब नशे नशे में ऐसा लग रहा है कि नशे करते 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 वीक हो गया, कमज़ोर हो गया, तो वीक से विक्रम लिमाई याद रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं टाटा सन्स। तो इसके एन चंद्रशेखरन। अब इसे याद कैसे रखेंगे? देखिए, टाटा सन्स में सिर्फ सन्स को सन्स याद रखेंगे, यानी सन्स मतलब बेटे। अब बेटों को लोग मतलब बेटों को अब पिताजी प्यार से बोलते हैं ना, अच्छे मेरा चांद है, सूरज है, इस तरह से। तो चंद्रशेखरन याद रहेगा, चांद से चंद्र, चंद्रशेखरन। उसके बाद है ओला कैब। इसके भावेश अग्रवाल। अब इसे याद कैसे करेंगे कि देखिए, कैब इंग्लिश में होता है, अमेरिकन इंग्लिश में कैब का मतलब कार होता है। ठीक है, तो ओला कैब ऐसा लग रहा है कि ओ ला कैब, यानी कि जल्दी ला कार। कब लाओगे? भविष्य में लाओगे, जब लेट हो जाएगा तब, इस तरह से। ठीक है ना, तो भविष्य से भावेश अग्रवाल याद हो जाएगा। उसके बाद उबेर कैब। उबेर कैब, देखिए उबेर में ऐसा लग रहा है ऊ बड़ा कैब है, यानी बड़ा कार है, इसलिए उसका द्वार द्वार भी बड़ा है। ठीक है ना, द्वार से दारा, द्वार से द्वारा और दारा याद है, दारा खुसरो शाही। अब शाही का होगा यानी बादशाह का, तभी तो बड़ा कार होगा, उबेर कार है। ठीक है, इस तरह से आपको याद रहेगा। ठीक है, उसके बाद एयर इंडिया है प्रदीप सिंह खरोला। अब ऐसा देखिए, अब इसे याद कैसे करेंगे? एयर में लग रहा है, एयर मतलब हवा, ऐसा लग रहा है कि एयर एयर में जो है ना दीप नहीं जलेगा, समझे? तो दीप से प्रदीप सिंह खरोला याद रहेगा। ठीक है ना, आगे बढ़ते पेप्सी को। इसका इंदिरा नुई। अब इसे याद करेंगे ऐसे कि पेप्सी को इंदिरा नुई पीती है, नहीं पीती है। ठीक है, ये इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि वो दूसरा कोल्ड ड्रिंक पीती है, पेप्सी को इंदिरा नुई नहीं पीती है, ऐसे याद रखें। उसके बाद है कि BSNL, इसका अनुपम श्रीवास्तव। तो अब BSNL में हम इसे याद रखेंगे ऐसे कि BSNL को रखेंगे 20 नल। 20 नल में उसके अनुकूल पंप होना चाहिए, यानी उसके कैपेसिटी का है पंप, अनुकूल पंप से अनुपम याद हो जाएगा, पंप से पम याद रहेगा। इस तरह से हिंट्स भी दे दिया जा रहा है। करंट अफेयर्स में उतना ज़रूरी भी नहीं है, लेकिन फिर भी आपको, क्योंकि ये एग्ज़ाम तक आपको याद रहेगा, तो खैर आपको याद रहेगा। 20 नल के लिए अनुकूल पंप चाहिए, तो अनुपम याद हो जाएगा, अनुपम श्रीवास्तव। उसके बाद पेटीएम के है रेणु सती। अब देखिए, पेटीएम में जो है,
पे करने पर जो है ना सस्ती पड़ती है पैसा, सस्ती से सती याद हो जाएगा, रेणु सती। उसके बाद है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड, इसके है संजीव मेहता। अब ऐसे देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर में ऐसा मतलब यूनिट मतलब वन होता है, लीवर मतलब लीवर जो है हमारी गारंटी है। तो यानी कि यूनिट यानी एक एक लीवर होता है सभी जीव में, सभी जीव से संजीव मेहता हो जाएगा। मेहता रहता है, इसमें सभी जीव में रहता है एक एक लीवर, यूनिलीवर। ठीक है, तो इस तरह से आपको याद आएगा संजीव मेहता। उसके बाद सैमसंग, तो इसके थोड़ा नाम अलग है, थोड़ा टेढ़ा है। तो सैमसंग में देखिए समसंग, एस आ रहा है, अब इसमें के से शुरू हो रहा, किम हुइंग सुक और को डोंग जिंग, ये याद रहेगा, बस नाम काफ़ी है, के याद रहे। ठीक है, सैमसंग इसी तरह के से शुरू हो रहा है। देखिए नोकिया क्या है, राजीव सूरी, नोकिया में ऐसे रखें नोक, तो देखिए सूरी को लेंगे छुरी, छुरी का नोक से सभी जीव डरते हैं, तो राजीव सूरी याद है। ठीक है, नोक छुरी, इस तरह से आपको देख के ही समझ में आ जाएगा यही सही है, ऑप्शन मिलेगा तो आपको ज़रा सा भी कन्फ्यूजन नहीं होगा। उसके बाद टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, इसके हैं राजेश गोपीनाथ। अब इसे याद रखेंगे टाटा, जैसे टाटा बाय बाय, ठीक है, गो जाओ, गो से गोपीनाथ याद आया, गो गोपीनाथ। ठीक है, इस तरह से थोड़ा थोड़ा ट्रिक काफ़ी है। उसके बाद है इन्फोसिस, इसके है सलील पारेख। अभी इन्फोसिस से ऐसा लग रहा है कि इंफॉर्मेशन लेके परखना चाहती है। ठीक है, सलील सलील पारेख याद हो जाए। ठीक है, आपको इस तरह से याद रहेगा। वॉलमार्ट के है डॉग मैकमिलन, तो अब इसे याद रखें ऐसे कि वॉल में दीवार में डॉग आ गया, मार मार। ठीक है ना, तो वॉल मार्ट से वॉल में मार मार, ठीक है ना, डॉग आ गया, इस तरह से याद रहेगा। उसके बाद गूगल के सुंदर पिचाई, गूगल से लेंगे गोगल, यानी गोगल लगा करके सुंदर दिखता है आदमी, तो गोगल से गूगल सुंदर पिचाई, ये तो बहुत मशहूर है। उसके बाद अमेजन का है जेफ बेजोस, अब इसे याद रखेंगे कि अमेजन में हमें दिख रहा मेज, मेज में यानी गोल टेबल में शेफ जो है बहुत शानदार खाना सजाया है। ठीक है ना, शेफ, शेफ से जेफ याद रहेगा, जेफ बेजोस। उसके बाद फ्लिपकार्ट के कल्याण कृष्णमूर्ति, अब इसे याद रखें, ऐसा लग रहा है कि फिलिप से हम लेंगे फिलीपींस, समझिए हमको फिलीपींस जाना है तो कल यान मिलेगा, आज नहीं, तो कल्याण याद रखना, यान याद रहेगा, कल्याण याद आ जाएगा। उसके बाद ईबे, इसका डेविन वेनिंग, अब ऐसा लग रहा है कि जैसे अचानक कोई विन कर जाता है कोई टीम, तो हम लोग बोलते ईबे विन कर गया, विनिंग, विनिंग है ना, विन और विनिंग याद रहेगा। उसके बाद है स्नैपडील, इसके कुणाल बाहल, तो अब ऐसा लग रहा है कि डील कर लिया, यानी कि जो कोई केस को डील कर लिए, अब वो हल हो गया, हल से बहल, यानी बहाल हो गया। ठीक है ना, हल हो गया, बहल याद रहेगा, कुणाल बहल। उसके बाद OLX का आलेख ऑक्सेनफोर्ड, अब इसे याद रखें, देखिए OLX में OLX लेक से आलेख लेक और ऑक्सेनफोर्ड, ऑक्स है और यहाँ एक्स है, तो नाम ही से यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि इसी के नाम से रखा गया है। ठीक है ना, OLX बोलते हैं ना, तो यहाँ आलेख है, ऑक्सेनफोर्ड। उसके बाद अली बाबा का डेनियल झांग, अब इसे याद रखें, देखिए अली बाबा चाइनीज़ कंपनी है, तो वहाँ देखिए हांगजू झांग झिंग वहीं का ये सब चाइनीज़ नाम है। ठीक है ना, हांगजू वहाँ का शहर है, तो इस तरह से आपको याद रहे झांग, डेनियल झांग। उसके बाद हम लेंगे फेसबुक का मार्क जुकरबर्ग, आप जानते हैं फेसबुक, फेस में मार्क है तो ऐसा लग रहा है जोकर बन गए। ठीक है ना, मार्क जुकरबर्ग सभी जानते हैं। ट्विटर, इसका है जैक डोरसी, अब इसे याद रखें, ट्विटर से स्वेटर, स्वेटर और जैकेट कब निकलता है, ठंडा में। ठीक है ना, तो जैक से जैकेट से जैक याद हो जाएगा। व्हाट्सएप का जान कॉम, अब इसे याद रखें, देखिए व्हाट्सएप में हम लोग जान पहचान के लोगों से बात करते हैं। ठीक है ना, तो जान कॉम याद हो जाएगा। इसके बाद डाबर का है सुनील दुग्गल, डाबर ऐसा लग रहा है डाबर यानी डबल, डबल लग रहा है, और दुग्गल में लग रहा है डुअल। ठीक है ना, डुअल और दुग्गल याद हो जाएगा, डाबर का दुग्गल, सुनील दुग्गल। उसके बाद अमूल, ये सब फेमस कंपनी, चलिए यहाँ पे ले लिया गया, ये सब सवाल पूछेगा पक्का है, और उम्मीद है कि ज़्यादा चांस है। ठीक है, अमूल, अमूल के RS सोडी, देखिए अमूल में आपको दिख रहा है मूल,
जैसे लिखते ना, इसका मूल है 2 रुपीज़, RS, रुपीज़ को लिखते हैं RS, तो RS सोडी, सोडी से शुद्ध याद आएगा, अमूल शुद्ध दूध, ठीक है ना, इस तरह से याद रहे। अमूल में मूल, अमूल को RS रुपीज़ में लिखते हैं, ठीक है, RS सोडी। उसके बाद हरमन इंटरनेशनल, दिनेश पालीवाल। ऐसा लग रहा है कि हर मन, यानी हर मन में पालता है आदमी कोई ना कोई सपना, तो पाल से पालीवाल याद है। और दिल की दीवार, मन का दीवार, तो वाल इस तरह से याद आएगा, पालीवाल, दिनेश पालीवाल। उसके बाद है डेल, डेल का है माइकल एस डेल, ये पूछा गया था ALP में, इसे याद रखें, ग्रुप D में भी उम्मीद है कि पूछेगा। डेल का CEO और फाउंडर भी यही है, माइकल एस डेल, डेल का में डेल छुपा हुआ। तो उम्मीद है कि ये 31 था, मोस्ट इंपॉर्टेंट था, आपको ट्रिक के माध्यम से याद भी करा दिया गया। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। इसी तरह के करंट अफेयर्स के बुक एंड ऑथर्स और प्राइज़ वगैरह जितने भी पुरस्कार है 2018 के, सभी हम लोगों ने वीडियो के माध्यम से सब डाल दिया है। अब उसे जाकर देख लें ताकि एग्ज़ाम में कुछ भी सवाल ना छूटे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।